हाय गाइस, अनदर व्लॉग बैक टू माय न्यू चैनल। ये मेरा न्यू चैनल है, आप जाके प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो आज हम आए हैं काम पर, तो आपको मैं काम का जगह बताऊंगा जिधर हम काम करते हैं। तो ये देखें, हम इधर काम करते हैं, ये देख सकते हैं आप। ये इधर सारा हम काम करते हैं। ये वाटर की पानी की टैंकी बन रही है, आप देख सकते हैं। ये सारा वेल्डिंग का सामान पड़ा हुआ है। ऊपर देखें, क्रेन है ऊपर, इससे हम सारा भारी सामान हम इससे उठाते हैं। ये देखें, बहुत बड़ी क्रेन है और ये सारा मनाजिर आप देख सकते हैं। और ये बाहर का मनाजिर है, आप देख सकते हैं। ये देखें।